तो हम अभी अनबॉक्सिंग करने वाले हैं अभी फ्लिपकार्ट से रिसीव किया हुआ नोट 7 रेडमी नोट 7। तो चलिए शुरू करते हैं। ऐसे मिल रहा है बॉक्स, जिसके अंदर और कुछ पैकेटिंग है। तो इसे डायरेक्ट निकाल देते हैं। यह है इसका बिल। मैंने इसे फ्लिपकार्ट में लिया, फ्लैश सेल में लिया। पहली बार में मिल गया था 11,999 रुपये रहा है। ये बिलिंग मेरे नाम से ही है। तो साइड में रखते हैं इसको, इस साइड में रखते हैं। ये है इसका पैकेट। देखते हैं इसका पैकेट सील्ड है या नहीं है। अब पूरा सील है, आप जैसे देख सकते हैं पूरा सील्ड पैकेट है। दोनों साइड से पूरा सील्ड है। और इसके बेसिक्स फीचर्स हम लोग दिखा रहे हैं। इसका स्नैपड्रैगन 660 प्रोसेसर है, 6.3 फुल HD स्क्रीन है। और पीछे 12 कैमरा है, 12 MP + 2 MP और 4000 mAh का बैटरी है। यह है रेडमी नोट 7। तो चलिए इसको भी अनबॉक्सिंग करते हैं। इसे खोलेंगे। बॉक्स को खोलने में पहले मिलता है ये इसमें कवर है, शायद कवर ही होगा इसमें। और कुछ पेपर, ये सिलिकॉन का कवर दिया गया है प्राइमरी सेफ्टी के लिए। इस साइड में रखते हैं। और ये है हमारा असली मोबाइल। ये रेडमी नोट 7। वाओ, कलर इज टू गुड। इसका कलर देखिए, मस्त है, हाथ में मस्त लगेगा। ये सामने भी कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 5 प्रोटेक्शन है, पीछे भी कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 5 प्रोटेक्शन है। ये ग्लास बहुत ही हार्ड है। तो चलिए इसे स्टार्ट करते हैं। इसमें भी रेडमी लिखा हुआ आता है बाय शाओमी। ऊपर है 3.5 mm जैक, ये है आयर ब्लास्टर। और इधर इसका पावर बटन है, वॉल्यूम रोकर है, ये स्पीकर है, ये टाइप सी चार्जर है, यहाँ पे सिम ट्रे है। और पीछे आप यहाँ पे देख पा रहे हैं फिंगरप्रिंट स्कैनर, ये फ्लैश, ये AI कैमरा है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। और 2 कैमरा है, 12 MP 2 MP। ये MIUI 10 पे चलता है और एंड्रॉयड पाई। इंग्लिश यूनाइटेड किंगडम और इंग्लिश इंडिया। चूज योर रीजन। इंडिया। अभी मोबाइल में चार्ज 72% चार्ज है। अभी हम लोग इसको स्किप कर देते हैं। तो अभी तक के लिए इसके बाद फुल रिव्यू बाद में दिया जाएगा।